सुबह का वक्त है, सड़क पकड़ी और कश्मीर की तरफ का रास्ता नापने लगे। रास्ते में हमने एक जगह स्टे किया और कुदरत के हसीन मनाजिर से लुत्फ़ अंदोज़ होने लगे। जरा जरा महकता है आज तो मेरा तन बदन, मैं प्यासा हूँ मुझे भर ले अपनी बाहों में। शायद मुझे यहाँ जगह के बारे में बात करनी चाहिए। इस वक्त हम मौजूद हैं निरगोला वाटरफॉल, जो कि रावलपिंडी से 120 किलोमीटर के फासले पर रावलाकोट में वाक़ है। यहाँ से नीचे जाने का रास्ता इंतहाई खूबसूरत है, जो कि 932 सीढ़ियों पर मुश्तमिल है। 932 सीढ़ियाँ उतरने के बाद हमें खूबसूरत आबशार देखने को मिलेगी। क्या टाइम होगा अभी? 1:28 हो गए। 1:28 तो हो गए। अच्छा, मेरे ना का फिर सड़क पकड़ी और आज़ाद कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट बाग में वाक़े एक बुलंद तरीन चोटी, जिसे गंगा चोटी कहते हैं, की तरफ रवाना हुए।
अगर सीनरी अच्छी हो तो मैं खिड़की वाली सीट पे बैठना बेहतर समझता हूँ कि थोड़े राकब पोशी के मज़े लिए जाएं, कुछ देर के लिए हवास खोल दिए जाएं। दिल करता है जिम्मेदारियों से आज़ाद आबशार में ही बह जाऊं। कुदरत की खूबसूरती का लुत्फ़ उठाते हुए सफ़र जारी था कि फिर अचानक यूँ हुआ कि रास्ते गायब होने लगे और हम बादलों के बीच गुम हो गए। ना ज़मीन नज़र आ रही थी और ना आसमां। ऐसे लगता जैसे कि सुहाना ख्वाब हो। बालाखिर हम अपनी मंजिल तक जा पहुँचे तो बारिश काफ़ी तेज़ हो चुकी थी। गंगा चोटी पे ख़तरनाक तो मैंने इसकी खूबसूरती को ही पाया। इस खूबसूरत मौसम से लुत्फ़ अंदोज़ होने के बाद हम होटल की तरफ रवाना हुए और इस वक्त हम जो सॉन्ग प्ले करने जा रहे हैं वो मेरे अपने ही एक बहुत ही प्यारे दोस्त की आवाज़ में है। उम्मीद है आप ज़रूर एंजॉय करेंगे। उसका नाम है ताशफीन सफ़दर। एक मुलाकात हो, तू मेरे पास हो, जीने की वजह तुम बनो बन के तू रहबर मुझको मिला है, तू मिल गया मैं मुकम्मल हुआ। एक मुलाकात ज़रूरी है, ज़रूरी जीने के लिए। मुलाकात ज़रूरी है, ज़रूरी ज़िंदगी के लिए। होटल से कुदरत के हसीन नज़ारे, सूरज का बादलों के साथ आंख मचोली, कभी कोसे कज़ाक के रंगों का आसमां पे बिखरना, कभी नर्म नर्म बूंदों का छत से टपकना। यहाँ से हमने खाना खाया और वापस घर की तरफ रवाना हुए। कुल 14 घंटों का सफ़र करने के बाद हमारा ये ट्रिप मुकम्मल हुआ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा।